बसमीम जनाब मोहसिन साहब चेयरमैन पब्लिक रिलेशन कमेटी और मौजूद ख़वात हजरा मैं चूँकि टाट के स्कूल वाला हूँ तो इसलिए उर्दू में बात करूँगा और दूसरा मेरे ख्याल में एक गलती हमसे से अमरीका के रिलेशनस में ये हो रही है कि हम दोनों ममालिक के तल्क़ को भी अपने यहाँ मशरक़ी रवायात और कबाइली रवायात के तनाजर में दोस्ती और दुश्मनी के आईने में देखते हैं जो बिल्कुल गलत है एक तालब इलम की हैसियत से मेरी अपनी राय ये है कि ये जितने भी अलफा हम इस्तेमाल करते हैं यूएस के साथ अपने रिलेशनशिप के लिए दोस्ती का या टाइज़ का या पार्टनरशिप का ये सब मोगालता है हकीकत में हमारी और अमेरिका के आपस में इनमें कोई चीज़ नहीं है बल्कि हमारा हमेशा से एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप रहा है और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा बल्कि मुझे याद पड़ता है मेरे सहाफ़त के इब्तदाई दिन थे 2001 में हम जर्नलिस्टों का एक ग्रुप यूएस गए हुए थे और इसी मौजू पर गए हुए थे रही वाला साहब मरहूम तायर ख़ान साहब ज़िंदा है अल्लाह उनको ज़िंदा रखे जावेद चौधरी साहब थे हम सब थे तो उधर उनके स्टेट डिपार्टमेंट में एजाज़ साहब जानते होंगे उनके एक डायरेक्टर थे जेफर लोन स्टेड उनके साथ हमारी मीटिंग थी और ये नाइन एलेवन से सिर्फ एक महीना पहले की थी तो हम जब मीटिंग के लिए गए तो उन्होंने हमारे टेबल पे हर एक उसके सामने रिचर्ड आर्बिटाज़ का जो उस वक्त असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे उनका दि हिंदू के साथ एक इंटरव्यू का ट्रांसक्रिप्ट रखा था और उसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के साथ हमारी रिचर्ड आर्मिटाज ने कहा था मैं नहीं कहता कि हमारी पाकिस्तान के साथ कभी दोस्ती नहीं रही है ये ताल्लुक हमारा ये ट्रांजैक्शन रिलेशनशिप रहा है और ये पहले सोवियत यूनियन के तनाजर में था फिर अफगानिस्तान के तनाजर में था और अब पाकिस्तान को चाहिए कि यूएस के साथ इंगेजमेंट के लिए कोई बुनियादी तलाश करें लेकिन उसके बाद नाइन एलेवन हो गया तो नाइन एलेवन के बाद उनको फिर ज़रूरत पड़ी और फिर पाकिस्तान के साथ एक नए ट्रांज़ेक्शनल रिलेशनशिप का फिर आगाज़ हो गया और वो अभी तालिबान की दोबारा वापसी तक जारी था तो उन्होंने पहले पाकिस्तान को कभी भी पाकिस्तान के आईने में नहीं देखा है पहले वो पाकिस्तान को देखते रहे सोवियत यूनियन के आईने में उसके बाद वो पाकिस्तान को देखते रहे उस सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जंग के आईने में फिर वो देखते रहे पाकिस्तान को और वो ट्रांजेक्शनल रिलेशनशिप उनका जारी रहा तालिबान और अलकायदा के आईने में और अब उन्होंने अपने लेंस बदल दिए हैं और उन्होंने अफ़ग़ानिस्तान की बजाय पाकिस्तान को देखना शुरू किया है चीन के आईने में और इन सब में बिल्कुल जिस तरह की दुकानदारी होती है तो अगर जब जब तक वो ज़रूरत रहती है मसला वो पहला जो ट्रांज़ेक्शनल रिलेशनशिप था वो सोवियत यूनियन के कंटेक्सट में था इसलिए हम सानिया सान की पाकिस्तान के वक्त बहरी बेड़े का इंतज़ार करते रहे लेकिन अमरीकी तो क्लियर थे कि भाई हमारा रिलेशनशिप या हमारा आपके साथ ट्रांज़ेक्शनल रिलेशन वो सिर्फ उस तनाजर में है इसलिए बेड़ा नहीं आया अभी मैं बाजा कहता हूँ कि उसी रूस से तेल का बेड़ा तो पहुंच गया लेकिन अमरीकी बेड़ा नहीं पहुंचा। फिर मुजाहिदीन के दौर में जब उन्होंने भी मुजाहिदीन क्रिएट करने शुरू किए उनके कहने पर अरब मालिक ने भी हमने भी शुरू किए तो अमरीकी अनायतें भी शुरू हो गई और जब मुजाहिदीन सोवियत यूनियन का कोलेब्स हो गया और उनका मकसद पूरा हो गया तो इसी तरह हमें छोड़ दिया यानी वो अपने क्रिएट करदा मुजाहिदीन हमारे सपुर छोड़ दिए फिर उन्होंने प्रस्तर अमेंडमेंट वो शुरू कर दिया आ, लगा लिया उसके तहत पाबंदियाँ फिर उनको हमारे एटमी प्रोग्राम भी याद आ गया फिर उनको ह्यूमन राइट्स वायलेशन भी याद आ गई और इस तरह की बाकी चीज़ें भी लेकिन फिर जब नाइन एलेवन हुआ तो उसके बाद फिर फिर उनको जमोत यहाँ पे याद नहीं रही है। अभी जो साबा कह रही थी ह्यूमन राइट्स वायलेशन की तो मुशरफ साहब के दौर में फिर उनको ह्यूमन राइट्स वायलेशन का उन्होंने कोई रोना नहीं रोया उन्होंने कोई डेमोक्रेसी का रोना नहीं रोया उन्होंने या आज भी उनको इंडिया में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है वो उनको कुछ नज़र नहीं आ रही है तो उस वक़्त फिर वो इनायतें भी इस तरह नहीं थी बल्कि कारोबार था ये काम करो ये पैसे लो और हम उसी तरह वो काम करते रहे अपनी मर्जी अपनी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ अच्छा फिर हमने वो ताउन किया उसके एवज लेकिन अफ़ग़ानिस्तान में फिर उसी जनल मुशर्रफ के जो कंसर्नस थे तो वो उन्होंने मद्देनज़र नहीं रखे यह पाकिस्तानी स्टेट के जो कंसर्न थे मस मतलब पाकिस्तानी स्टेट का ये कंसर्न था उस वक्त कि आप नॉर्थ वालों को या इंडिया को आने ना दें लेकिन उन्होंने चूंकि लार्जर उसमें इंडिया उनकी ज़रूरत थी उनको आने दिया उसके जवाब में फिर ज़ाहरी बात है कि कमज़ोर जो होता है वो ना तो नहीं कर सकता तो हमने भी जवाब में डबल गेम शुरू कर दिया और हमारे डबल गेम और अमरीकी हमाकतों के नतीजे में आज अफ़ग़ानिस्तान का ये हाल हो गया तो जिस तरह उस वक्त उन्होंने वो मुजाहिदीन या जिहादी कल्चर हमारे से किया और ख़ुद चले गए आज भी उन्होंने वही काम किया कि इसके बहुत सारे शवाइद भी मिलते हैं कि अगर उन्होंने खुद तालिबान को मुसलत नहीं किया है तो कम अज़ कम उनके तस्तुत को दोबारा रोका भी नहीं और मुझे आज भी याद पड़ता है कि ये जो जरमे खलीजात जो आजकल पाकिस्तान का बड़ा गम्हार बनता है तो इनके साथ हमारी मीटिंग थी उस वक़्त तो ये इतने तकबर में थे क्योंकि नाइन एलेवन नहीं हुआ था ना कि हम उसमें चार पांच पठान थे और ये फ्लूंट पश्तो बोल सकता है दरमियान में वो कई मरतबा फिर अभी मेरे साथ पश्तो बोलता रहा कल भी मेरी और उसकी मैसेजिंग हुई थी तो हमारे साथ एक तो तकबर में न पश्तो बोल रहे थे न और कुछ बोल रहे थे और इतना उनका थ्रेट नहीं और नफ़रत अंगेज़ ले जाता उस वक़्त लेकिन फिर आके जब ज़रूरत पड़ी अभी दोहा में और इस वक्त आप देखें जो उनके आ, जान बोल्टन जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे उनकी किताब में आप देख लें कि वहाँ पर ट्रम्प और सी और पेंटागन और इनके नुमाइंदों की जो वाइट हाउस में मीटिंग्स होती हैं उसने उसकी रुदाज लिखी है तो एक जगह पे ट्रम्प उनसे कहता है मस आई ए और पेंटागान उनको कहता है कि जी फिर तालिबान मनज़म हो जाएंगे दाइश हो जाएगा तो ट्रंप उनसे कहते हैं कि अच्छा ये हमारे लिए कोई नुकसान है तो जवाब में वो कहते हैं कि नहीं हम तक तो नहीं पहुंच सकते हमारा थ्रेट ख़त्म हो गया है तो ट्रम्प उनसे कहते हैं तुम लोगों का दिमाग ख़राब है उधर तालिबान आते हैं या अलकायदा वाले आते हैं तो मुझे और आपको क्या पाकिस्तान जाने ईरान जाने चीन जाने और वो जाने मैं अपने टैक्स पेयर का पैसा उधर अफ़गानियों के लिए उसमें ट्रंप के अल्फाज है एजाज साहब और मसिन साहब ने शायद पढ़ा होगा कि वो कहते हैं कि ये क्या आप लोगों ने तमाशा बना रखा है कि मेरे टैक्स पेयर के पैसे से मैंने अफगानियों के लिए स्कूल बनाया है और अभी आप कहते हैं कि जी हम हेली में टीचरों को ले जाते हैं क्योंकि रस्ते में वो तालिबान है तो जल्दी से निकल आओ अब वो उसके बाद अफग़ानिस्तान को उसके हाल पे छोड़ दिया आ, आ, पहले उन्होंने तालिबान के साथ वो सब कुछ किया था ये जो आज हमें ह्यूमन राइट्स का दर्श दे रही है तो गोन्तनाम बे ना मीडिया की रसाई ना किसी अदालत में चैलेंज कर सकते हैं आप पता नहीं उधर उनके साथ क्या सलूक करते रहे फिर उसी गोन्तनाम बे वालों को निकाल के आपने क़तर में जब ज़रूरत पड़ी तो वी वी उनके साथ आप ट्रीटमेंट करते रहे अच्छा इसी जलम खलीज़ात के दौर में न सिर्फ ये कि बागराम जेल था बल्कि नाइट रेड्स को पहले दिन से लेकर आखिरी वक्त तक हामिद करजई रजस्ट करते रहे और आखिरी एक साल में उन्होंने इनके साथ एग्रीमेंट भी रीन्यू नहीं किया लेकिन वो उस पर इसरार करते रहे और इसी में खलीजात के दौर से वो नाइट रेड्स जारी थे जिसमें अफगान ख़ीन की रात की उनकी इज्जतों की भी पामाली होती रही और वो सब कुछ होता रहा फिर अशरफ गनी साहब ने उनके साथ वो एग्रीमेंट साइन कर दिया लेकिन उस अशरफ गनी को जब इन्होंने उनको बाईपास करके कतर में दोहा में बराह रास्त मुजात शुरू किए तो उसी दिन से अशरफ गनी की हुकूमत का खात्मा शुरू हो गया और फिर उनके साथ क्या बेवफाई की आज इस वक्त तालिबान की हुकूमत आने के बाद तकरीबन सात लाख अफ़गान रिफ्यूजीज इधर पाकिस्तान में पसे हुए हैं बग़ैर डॉक्यूमेंट्स के ठीक वो आ, ये उम्मीद दिलाया गया था कुछ यूएई में पसे हुए हैं कुछ दूसरी जगह पे पसे हुए हैं उसमें जो उनकी ज़रूरत के थे जिनसे प्रोपेगंडे का काम ले सकते हैं जिससे किसी और का उनको तो ले गए इन लोगों को इधर यहाँ वो पाकिस्तान में पाकिस्तानी पुलिस के हाथों और उनके हाथों बेचारे ख्वार हो रहे हैं क्योंकि कोई मेडिकल वीज़ा पे आया है कोई किसी वीज़ा पे आया है और उधर ये अब बेसिकली जल्ब खरीजाद की ज़िम्मेदारी है क्योंकि उन्होंने ये काम किया था कि उन लोगों को उधर ले जाए या अफ़गानिस्तान में उनके लिए ऐसी एनवायरमेंट बना दे कि वो जीने के काबिल हो सके लेकिन इधर ये मसला भी हमारे ऊपर चौड़ा है और अब अफगानिस्तान में ख़ुद ये मेस क्रिएट करके उसके जरिए पाकिस्तान को ब्लैक कर रहा है अब उसने जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि उनका एजेंडा अब वो चीन के आईने में देख रहे हैं कि चीन के मामले पे आप डिलीवर करना चाहते हैं उनकी मर्ज़ी के मुताबिक चलना चाहते हैं तो ताउन नहीं तो फिर वो अफ़गानिस्तान पे भी आपको ब्लैकमेल करेंगे आपको ह्यूमन राइट्स पे भी ब्लैकमेल करेंगे आपको आईएमएफ के ज़रिए भी आपके हाथ मरोड़ेंगे आपके साथ दीगर कुछ भी करेंगे इसलिए मेरी अपनी गुजारिश ये होगी कि एक तो अमरीका को ये चाहिए कि वो पाकिस्तान को कभी चीन के आईने में और कभी अफगानिस्तान के आईने में ना देखें बल्कि पाकिस्तान को पाकिस्तान के आईने में देखें और पाकिस्तान को चाहिए कि वो ये जो आ, गदागर का या फिर आ, एक किराएदार का कि ड्यूटी कर दी सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ उसकी पेमेंट ले ली आपने ड्यूटी कर ली तालिबान के ख़िलाफ़ उसकी पेमेंट ले ली ये काम छोड़ दे और अपनी जो हमारी हैसियत और सलाहियत और इंटरनेशनल कम्युनिटी में हमारी जो स्टैंडिंग्स हैं या हमारी जो स्ट्रेंथ है उसके बुनियाद पे उनके साथ ताल्लुकात वो बना दे दूसरा एक बड़ा मसला दोनों ममालिक के दरमियान ये है कि अमरीकी लग जाते हैं मसलन अब उन्होंने सी और चीन के तनाज में हमसे अपना मकसद हासिल करना है तो वो इस तरह के लोगों के ज़रिए भी प्रोपेगंडा कर देते हैं मीडिया के ज़रिए भी कर लेते हैं अमरीकी आवाम बड़े मासूम है तो रयामा के फिर उनकी एडमिनिस्ट्रेशन मजबूर हो जाती है ग़ुलाम हो जाती है तो फिर अगर वक्त आके वो हमारे साथ मदद भी करना चाहें तो वो नहीं कर सकते अपने रया के और मीडिया के फिर उन पर दबाव होता है क्योंकि उन्होंने इतनी निगेटिविटी फैलाई होती है पाकिस्तान में भी ये प्रॉब्लम है कि हमारे हुक्मरान जा के उनके साथ तो ये करते हैं लेकिन पब्लिक की सतह पे हमने अमेरिका के बारे में इतनी नेगेटिविटी पैदा की होती है कि हमारे हुक्मरानों के लिए फिर वो रीज़नेबल जो ज़रूरियात होती है उसके मुताबिक भी अपनी पॉलिसियाँ हम नहीं बना सकते तो एक अमरीकी रायामा और अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन की पाकिस्तान से मुतालिक सोच में जो तफावत है उसको ख़त्म कर देना चाहिए और पाकिस्तान के अंदर भी हुकूमत और पॉलिसी साजों और पब्लिक की जो राय है उसमें जो तफावत है उसको भी ख़त्म कर देना चाहिए आप हुमरानों से खालवत में बैठें तो वो कहते हैं जी आई एम एफ के बगैर गुजारा नहीं हो सकता अमरीक के बगैर नहीं हो सकता अमरीका की अब भी ये हैसियत है अब भी फ्लां हैं लेकिन बाहर सियासतदान के घर में म्या बीवी की लड़ाई हो जाती है तो वो भी बाहर आके कहते हैं अमरीका ने मेरे खिलाफ़ साजिश कर दी अब ये एक साहब ने जो चले गए अब उनको पता था भाई उनकी हुकूमत आने में शायद अमेरिका का किरदार था बल्कि अमेरिका के जो स्ट्रेटिजिक मकासद चीन के साथ मामला बिगाड़ के और सी पैक के पे काम रोक के उन्होंने की किसी और ने नहीं की लेकिन एक वाँ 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 साइपर को बुनियाद बना के अब साइपर इस तरह अगर आप देखें तो चीन से कितने आए होंगे सऊदी अरब से कितने आए होंगे एजाज़ साहब बैठे हुए हैं अगर इस तरह के साइपर की बुनियाद पे आप रिएक्शन देना शुरू कर दें तो फिर तो पूरी दुनिया से हमारी लड़ाई हो जाएगी उसको बुनियाद बना के क्योंकि उनको पता था कि पाकिस्तान में आवाम की अमेरिका से नफरत है और एक अमेरिकियों को एक और चीज़ सोचनी चाहिए वो ये कि हम मैं अक्सर अमेरिकी जो मिलते हैं उनसे कहता भी हूँ कि देखें आपके मुकाबले में चीन ने माजी में हमारे साथ बहुत कम किया है आ, मदद क्योंकि पहले तो अभी चीन खुद रीबिल्डिंग के और उसके मरहले से गुजर रहा था लेकिन और अमेरिका ने हमारे साथ माजी में बहुत ज़्यादा किया है हमारे डिफेंस की मद में हमारे बाकी इकॉनमी की मद में हमारे लोग ज़्यादातर डिपेंडेंट है हर एक की ख्वाहिश होती है कि उसके बच्चे अमेरिका जाए किसी चीन की तरफ अभी तक तो रुझान नहीं था इसके बाद अगर कुछ बन जाए या रशिया की तरफ लेकिन मैं उनसे कहता हूँ कि यह क्या वजह है कि चीन के बारे में हमारे लेफ्ट और राइट का हमारे लिबरल और कंजर्वेटिव का हमारे फौजी का और सिविलियन का हद तक हमारे मौलवी का भी उनका चीन की दोस्ती के बारे में और उसके बारे में एक कंसेंसस है चीन के खिलाफ बात करना पाकिस्तान में बिल्कुल एक गुनाह समझा जाता है लेकिन अमेरिका के खिलाफ वो लेफ्ट का हो या राइट का हो इधर इतनी नफरत क्यों है मैंने उनसे पूछता हूँ कि कभी आपने इस पर सोचा है वजह उसकी ये है कि चीन ये सब कुछ करता है लेकिन वो हमारे अंदरूनी मुदा मामलात में मुदाखलत नहीं करता वो हमारी आना को हिट नहीं करता वो हमें डिक्टेट नहीं करता वो हमसे अफरा तो तफरीत नहीं करता अपने ताल्लुक में कि कभी बहुत मेहरबानी और कभी दुश्मनी इसके बरक्स आप लोग ये सब कुछ करते भी हैं और ख़ुद आपको याद होगा कि नाइन एलेवन के बाद बुश ने भी बड़ी मासूमियत से ये सवाल उठाया था उन्होंने तो पूरे मुसलमानों के पता नहीं ये लोग क्यों हमसे नफरत करते हैं तो उनको चाहिए कि अगर पाकिस्तान से वो मोहब्बत चाहते हैं तो उनको चाहिए कि वो पाकिस्तान से मुतालिक वो पॉलिसी अपनाएं जो चीन का ये पार्टनरशिप टर्मिनोलॉजी जो है ये चाइना की है अमेरिका की पार्टनरशिप टर्मिनोलॉजी नहीं है अमेरिका उसको कभी स्ट्रेटिजिक पार्टनरशिप का कभी उसका नाम देता है लेकिन असल में उनका वो जहन ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप का है और उनका रवैया जो है वो डिक्टेशन वाला या डिक्टेशन देने वाले का होता है और मैं ख़ुद पाकिस्तानियों से भी ये कह, कहता हूँ यही मामला हमारा अफगानिस्तान से मुतलिक है मतलब हम लोग कहते हैं यार अफ़गानिस्तान के लिए हमने इतना कुछ किया इतने लोग इधर रहते हैं हमने ये कुर्बानी दी ये अफगानी हमसे नफरत क्यों करते हैं तो मैं उनको यही मिसाल देता हूँ कि तुम लोग अमेरिका से क्यों नफरत करते हो अमेरिका ने भी तो आपको बहुत कुछ दिया है वजह उसकी ये है कि अफग़ानिस्तान से मुतक हमारी वही पॉलिसी रही है जो अमेरिका की पाकिस्तान से मुताल रही है कि हम सब कुछ करके भी उनके अंदरूनी मामला में मुदाखलत करते हैं या उनको डिक्टेट करते हैं या उनकी अना को हिट करते हैं इसलिए पाकिस्तान को भी चाहिए कि वो अफगानिस्तान से मुतल वो पॉलिसी अपनाएँ जो चीन ने पाकिस्तान से मुतल अपनाई हुई है ना कि हम अफग़ानिस्तान में अमेरिका की तकलीद करें बहुत शुक्रिया जी